जिद, गुस्सा, लालच, अपमान, क्रोध, तिरस्कार, ईर्ष्या, जलन, ये सब जानते हैं कैसे होते हैं? बिल्कुल खर्राटे की तरह। जब हम खर्राटे लेते हैं तो हमारे खर्राटे हमें नहीं सुनाई पड़ते हैं, दूसरों को सुनाई पड़ते हैं। उसी तरह से ये सब चीज़ें हमें नहीं दिखाई पड़ती हैं, दूसरों को दिखाई पड़ती हैं। इसलिए सोते समय जैसे खर्राटे अगर आ रहे हैं तो थोड़ा सा कोई हिला देता है तो हमारे खर्राटे बंद हो जाते हैं। उसी तरह अगर आपके क्रोध आने पर कोई आपको थोड़ा समझा दे तो आप उसको समझिए और अपने खर्राटों को बंद करने की कोशिश करिए।